Today we will study a new chapter, that is inhalants. Inhalants, as the name indicates, that means to inhale something through nasal route or oral respiratory route. So what are inhalants? These are the substances which are directly administered by nasal route, matlab through your nostrils, oral respiratory route. ऐसे medicines, ऐसे substances जिनको आप इनहेल करके लेते हो, ठीक है? जैसे आप अपने घर में स्टीम लेते हो, उसको इनहेल करते हो, उसमें कोई विक्स डाल लेते हो आप, जब भी आपका नाक बंद होता है ना, तो कोल्ड होता है या नाक बंद हो या गला खराब हो, तो आप विक्स को इनहेल करते हो थ्रू वेपर्स, तो थ्रू वेपर स्टीम आपके अंदर जाती है एंड द your cold and throat is completely cured, right? So we have three main inhalants which are in your syllabus, which are used as inhalants. First is your oxygen, second is your carbon dioxide, and third is your nitrous oxide. So as per your new syllabus, we will study these three inhalants only one by one. So since it is very well mentioned in your syllabus that the storage conditions of these inhalants are very important for your exam purpose. So you should very well know oxygen, it is stored in white and black color cylinder. The shoulder of the cylinder is of white color and remainder is of black color. You should know the storage, in which color cylinder they are stored. So similarly, carbon dioxide is stored in gray color cylinder. That means the shoulder of the cylinder is gray in color and it is written very boldly that this cylinder contains carbon dioxide, right? Similarly, your third inhalant, that is nitrous oxide, which is also called as laughing gas, right? So this is stored in a cylinder of blue color, right? So these three are the storage conditions of these three inhalants, which are very much important. Then we come to the uses of these inhalants. Since lower classes you are studying the uses of oxygen and carbon dioxide, but nitrous oxide is new to you. So still we will just revise your previous studies. So first is your oxygen. So when we are saying that it is an inhalant, that means it is used in hypoxia. Hypoxia means, hypo means less. So hypoxia is that condition where there is less amount of oxygen, right? And similarly we have asphyxia. आप कहीं पे जाते हो जहां पे आपको बहुत घुटन होती है, आपको सांस लेने में प्रॉब्लम होती है, that condition is called as asphyxia, कि आपको जहां अच्छे से सांस नहीं आ रहा. क्यों? क्योंकि वहां पे ऑक्सीजन की डेफिशिएंसी है, ठीक है? देन एस्थमा, यू वेरी वेल नो, जिसको हम हिंदी में दमा भी कहते हैं, उस प्रॉब्लम में भी हम ऑक्सीजन को यूज करेंगे एज एन इनहेलेंट. शॉक, जब एकदम कोई आपको सडन बैड न्यूज मिलती है ना, तो कुछ लोग फेंट हो जाते हैं उस न्यूज को सुनते ही, दैट इज वो शॉक में चले गए, है ना? Then also we will give oxygen as an inhalant. Then some kinds of poisonings. Poisoning को अगर आपके body में especially carbon monoxide की अगर poisoning हो गई है, तो उसको remove करने के लिए high pressure पे oxygen inhale करवाएंगे patient को, ताकि सारी की सारी carbon monoxide जो है वो बाहर निकल जाए body से और patient की death ना हो due to poisoning. ठीक है, देन एडिमा मींस स्वेलिंग ऑफ द बॉडी पार्ट्स, उसमें भी ऑक्सीजन विल बी यूज्ड, राइट? देन अनदर यूज इज फॉर सपोर्टिंग रेस्पिरेशन. रेस्पिरेशन को इम्प्रूव करनी है, कब इम्प्रूव करना है? व्हेन यू आर गिवन सम एनेस्थेटिक्स. एनेस्थेटिक्स मींस
आपको जब कोई सर्जरी करनी है, कोई आपका ऑपरेशन करना है, इवन दांत भी निकालना है, तभी आपको बेहोश किया जाता है। तो बेहोश करने के लिए जो दवाइयाँ दी जाती हैं आपको, दे आर कॉल्ड एज एनेस्थेटिक्स, ठीक है। सो उस टाइम पे लेकिन रेस्पिरेशन को कुछ लोगों को उसका ज़्यादा ही डोज हो जाती है, तो इफेक्ट ज़्यादा हो जाता है। तो उस टाइम पे रेस्पिरेशन को सपोर्ट करने के लिए वी गिव ऑक्सीजन एज ए इनहेलेट। देन पोस्ट ऑपरेटिव पल्मोनरी कॉम्प्लिकेशंस, पोस्ट मीन्स बाद में, किसके बाद में, ऑपरेटिव मतलब ऑपरेशन, ऑपरेशन के बाद पल्मोनरी कॉम्प्लिकेशंस, पल्मोनरी मीन्स लंग्स में अगर कोई प्रॉब्लम आई है, ठीक है, वहां पे भी ऑक्सीजन विल बी यूज्ड एज इनहेलेंट। देन वी कैन आल्सो यूज द मिक्सचर ऑफ ऑक्सीजन एंड हीलियम इन द सिमिलरली सिमिलर स्वीयर पल्मोनरी डैमेज, जब लंग्स में डैमेज हो गया है, देन वी विल गिव द मिक्सचर ऑफ ऑक्सीजन एंड हीलियम एज एन इनहेलेंट टू ट्रीट योर लंग इन्फेक्शन, राइट। एंड द लास्ट यूज इज एयर एम्बोलिज्म। नाउ व्हाट हैपेंस इज एयर एम्बोलिज्म इज, सपोज ये आपकी ब्लड वेसल्स है और यहाँ पे नॉर्मली जो है ब्लड फ्लो करता है, दिस इज ए नॉर्मल कंडीशन, बट एयर एम्बोलिज्म में क्या होगा, यहाँ पे एयर का बड़ा सा क्लॉट बन जाएगा, ठीक है। तो उसको रिमूव करने के लिए हम क्या करेंगे, ऑक्सीजन को हाई प्रेशर पे पास करेंगे ताकि ये वाला जो क्लॉट है ये बाहर निकल जाए और आपका जो ब्लड है वो प्रॉपरली स्मूथली फ्लो करे, ठीक। सो ये सारे यूजेस थे ऑक्सीजन के। सेकेंड इज योर कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है। कार्बन डाइऑक्साइड आप बहुत टाइम से देख रहे हो कि इट इज नेसेसरी फॉर द ग्रोथ ऑफ प्लांट्स, प्लांट्स को ग्रो करने के लिए क्या चाहिए, कार्बन डाइऑक्साइड, है ना। और इसके अलावा इट रेगुलेट्स योर एसिड बेस बैलेंस, हमारी बॉडी में आपको पता है एसिड बेस का प्रॉपर बैलेंस होता है तभी हमारी बॉडी कंप्लीटली फंक्शन करती है विदाउट एनी कॉम्प्लिकेशन। तो ये जो एसिड बेस का बैलेंस है, कितना एसिड होना चाहिए, कितना बेस होना चाहिए, दोनों इक्वल रखने हैं, न्यूट्रल रखना है, उसको कौन मेंटेन करेगा, कार्बन डाइऑक्साइड। अगर एसिड ज्यादा हो जाएगा तो आपकी एसिडोसिस हो जाएगी बॉडी में, दैट मींस मोर अमाउंट ऑफ एसिड, दैट इज आल्सो डेंजरस। अगर बेस ज्यादा हो जाएगा तो दैट इज एल्किलोसिस, दैट इज आल्सो नॉट एडवाइजेबल। सो वी हैव टू मेंटेन अ बैलेंस बिटवीन एसिडोसिस एंड एल्किलोसिस, सो देयर शुड बी नॉर्मल अमाउंट ऑफ दिस एसिड्स एंड बेसिस इन योर बॉडी, राइट। देन नेचुरल स्टिमुलेंट ऑफ रेस्पिरेटरी सेंटर, आपको पता ही आप सांस लेते हो कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन, यही दोनों चीजें चाहिए आपको रेस्पिरेशन को स्टिमुलेट करने के लिए, है ना। उसके बाद है सिंस इट इज यूज्ड एज रेफ्रिजरेंट, मतलब ड्राई आइस बनाने में भी काम आता है। ड्राई आइस मतलब कि जब हम कार्बन डाइऑक्साइड को काफी देर तक फ्रिज में रखेंगे ना एज रेफ्रिजरेंट, तो ये आइस की तरह एक बिहेव करती है, जिसको हम कहते हैं कार्बन डाइऑक्साइड स्नो या ड्राई आइस। उसका क्या फायदा है, ये पिंपल्स वगैरह जो आपके फेस पे पिंपल्स हैं उसको ठीक करने में हेल्पफुल होती है, ठीक है। देन जितने भी आपकी कोल्ड ड्रिंक्स है उसमें बबल्स होते हैं ना, तो वो बबल्स क्यों है, ड्यू टू द रिलीज ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड गैस, राइट। एंड द लास्ट यूज इज एज ए फायर एक्सटिंग्विशर, जितने भी आपकी बिल्डिंग में फायर एक्सटिंग्विशर लगे हुए हैं उन सब में कार्बन डाइऑक्साइड गैस भी होती है, ठीक, आपको बुझाने के लिए। सो द लास्ट इनहेलेंट इज योर नाइट्रस ऑक्साइड विच इज लाफिंग गैस, कॉमनली कॉल्ड एज, एंड इट्स मेन यूज इज एज लोकल एनेस्थेटिक
and muscle relaxant. Local anesthetic means एक particular जगह पे अगर आपको injection दिया है उसको बेहोश करने के लिए, उस area को सुन करने के लिए या नम करने के लिए, that is suppose मुझे हाथ पे कुछ वो करवाना है ना, तो हाथ पे इंजेक्शन लगेगा या दांत पे लगवाना है, मैंने दांत निकलवाना है ना, तो मेरे दांतों के अंदर इंजेक्शन लगेगा, दैट इज लोकल, मीन्स लोकलाइज हो गया वो एरिया, वो हमने स्पेसिफाई कर दिया कि कहाँ पे इंजेक्शन लगेगा, तो वो एरिया जो है सुन्न हो जाएगा ताकि जो डॉक्टर है इजीली दांत निकाल सके, ठीक है. सो दैट इज लोकल एनेस्थेटिक. लोकलाइज एरिया पे जब अपना एनेस्थेटिक एक्शन दे कोई एजेंट, दैट इज लोकल एनेस्थेटिक, ठीक. सो एज वेल एज मसल रिलैक्सेंट, कभी कभी हमारी मसल जो है हाथों पैरों की बहुत स्टिफ हो जाती हैं, ज्यादातर सर्दियों में हम कहते हैं यहाँ पे स्टिफनेस है, हमारी मूव नहीं कर पा रही बाजू या गर्दन की मसल्स जो है, तो वहां पे भी दिस कैन बी यूज्ड एज अ मसल रिलैक्सेंट, ठीक, मसल्स को रिलैक्स करने में काम आता है. देन इन डेंटल एंड ऑब्स्ट्रक्टिव प्रैक्टिस, डेंटल तो मैंने अभी आपको बताया दांतों को निकालने के लिए, ऑब्स्ट्रक्टिव क्या होता है, जब किसी लेडी को हम चाइल्ड बर्थ के लिए लेके जाते हैं है ना, तो उस टाइम पे भी कभी कभी हमें लेडी को इंजेक्शन दे के बेहोश करके देन डिलीवरी इजिली करी जा सकती है बेबी की. एट दैट टाइम ऑल्सो दिस कैन बी यूज एज नाइट्रस ऑक्साइड, कैन बी यूज एज एनेस्थेटिक्स. एंड लास्ट इज इट ऑल्सो हैज स्ट्रॉन्ग एनाल्जेसिक प्रॉपर्टीज. Now analgesic is pain killer, right? कहीं पे भी आपके pain हो रही है तो इसका use वहां पे भी किया जा सकता है to relieve the pain. So we have three inhalates, oxygen, carbon dioxide and nitrous oxide, and that covers our new syllabus of inhalates. So thank you so much for listening very carefully.